السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب نفخ الصور. قال مجاهد: الصور كهيئة البوق، زجرة صيحة. قال ابن عباس رضي الله عنهما: الناقور الصور، الراجفة النفخة الأولى، والرادفة النفخة الثانية. حدثني عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن وعبد الرحمن الأعرج أنهما حدثاه أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: استب رجلان، رجل من المسلمين ورجل من اليهود، فقال المسلم: والذي اصطفى محمدا على العالمين. فقال اليهودي: والذي اصطفى موسى على العالمين. قال: فغضب المسلم عند ذلك فلطم وجه اليهودي، فذهب اليهودي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره بما كان من أمره وأمر المسلم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تخيروني على موسى، فإن الناس يصعقون يوم القيامة فأكون أول من يفيق، فإذا موسى باطش بجانب العرش، فلا أدري أكان موسى في من صعق فأفاق قبلي، أو كان ممن استثنى الله عز وجل. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، باب نفخ الصور، یہ باب نمبر 43 ہے کتاب الرقاق سے، جس کا معنی سور کا پھونکا جانا، جس سے قیامت قائم ہو جائے گی، سور کا پھونکا جانا. جو قیامت پر ایمان لانے کا معاملہ ہے، تو اس کی تکمیل اس ایمان کی اس بات پر بھی ہے کہ ہمارا سور پر ایمان ہو، کہ سور حق ہے.
और ये भी हक है कि अल्लाह ताला ने सूर फूंकने के लिए एक फरिश्ता जिसका नाम इसराफील अलैहिस्सलाम है उसे मामूर फरमाया है। और ये भी हक है कि सूर बन चुका है, मौजूद है। और ये भी हक है कि इसराफील अलैहिस्सलाम को वो सूर दे दिया गया है। नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है, कैफ अनअमु वक़द इल्तक़म सूर साहिबहु, कि मैं तुम्हें कैसे हंसता दिखाई दूँ कि मुझे इस हकीकत का इल्म है कि सूर फूंकने वाला फरिश्ता सूर अपने मुंह में दबाए खड़ा है, ये बैठा हुआ नहीं है। और एक हदीस में उसकी मजीद हैयत ये बयान हुई है कि सूर उसके मुंह में दबा हुआ है और सर झुका हुआ है, मगर उसकी आंखें अर्शे मौला पर टिकी हुई हैं। अल्लाह ताला के अमर का इंतज़ार कर रहा है ताकि जो ही अल्लाह का अमर आए तो फौरन सूर फूंक दे और अल्लाह ताला के अमर की तकमील और तामील में एक पलक झपकने की भी देर ना हो, इसलिए वो पलकें झपकाए बगैर अर्शे मौला को देख रहा है कि जो ही ये अमर आ जाए तो फौरन उसकी तामील बजा लाए ताकि अल्लाह ताला के अमर की तामील में एक पलक झपकने की भी ताखीर ना हो। ये मलाइका का आलम इताअत है, उनकी इताअत का अंदाज़। यफ़अलून मा युमरून ला यअसून अल्लाह मा अमरहुम यफ़अलून मा युमरून। एक तो मलाइका अल्लाह ताला के किसी अमर की नाफरमानी नहीं करते और जो हुक्म दिया जाता है उसे फौरन बजा लाते हैं किसी किस्म की ताखीर के बगैर, जो कि इस बात का मज़हर है कि फरिश्ते उनके अंदर किस कदर अल्लाह ताला का खौफ है। ये जज्बा इताअत जो है ये खौफ से पैदा होता है और उनके कुलूब अल्लाह ताला के खौफ से लबरेज हैं, जिसका सबूत ये है कि वो हमा वक्त अल्लाह ताला के हर अमर की तामील के लिए मुस्तैद होते हैं। बल्कि सही बुखारी की एक हदीस से ये बात साबित होती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब किसी भी अमर का फ़ैसला सादिर फरमाने लगता है तो मलाइका को उसकी इतला हो जाती और वो बेहोश होकर गिर जाते हैं कि पता नहीं रब्बे कायनात वो जब्बार व कहार क्या फ़ैसला फरमाए। उस फैसले की हैबत से उन पर पहले ही से खौफ के मारे एक हैबत तारी हो जाती है। तो ये मलाइका का अल्लाह ताला के खौफ का आलम, यहाँ ये बात ज़रूर करनी पड़ती है कि एक इंसान किस कदर जरी है कि उसके अंदर अल्लाह का कोई खौफ नहीं है, अल्लाह ताला के फरामीन पर किब्र का इजहार करता है, अल्लाह ताला के फरामीन को टालने की कोशिश करता है, बहाने बनाता है। बल्कि कुछ बदनसीब जो हैं वो खुलेआम अल्लाह और उसके रसूल के फरामीन को रद्द कर देते हैं ये कहते हुए कि फरमान तो ठीक है, हक है, मगर ये हमारे इमाम के कौल के ख़िलाफ़ है।
हमारी बरादरी के रस्म और रवाज के खिलाफ, हमारे बाप दादा की तलकीन के खिलाफ है। कितना फर्क है, वो खौफ जो मलाइका के दिलों में है और वो खौफ जो इंसान के दिल में है कि अल्लाह ताला के फरामीन को चुन चुन कर टालता है, रद्द करता है महज अपने मजहब की बिना पर, जो कि इंतहाई एक शर्मनाक किरदार है। अतीउल्लाह व अतीउर रसूल का तकाज़ा यही है कि अल्लाह और उसके रसूल की फौरी इताअत की जाए, किसी ताखीर के बग़ैर और किसी बहाना साजी के बग़ैर और किसी किस्म की तातील के बग़ैर। वइन तुतीउहु तहतदू, अगर तुम इसी तरीके से मेरे रसूल की इताअत करोगे तो तुम हिदायत याफ्ता हो। फलयहज़रिल्लज़ीना युखालिफून अन अम्रिही अन तुसीबहुम फितनतुन औ युसीबहुम अज़ाबुन अलीम। जो लोग मेरे रसूल के किसी भी एक अमर की मुखालफत करेंगे उन्हें डरना चाहिए कोई फितना उनको ना आ ले, और या फिर जो आखिरत का दर्दनाक अजाब है वो तो है ही है ला महला, मगर ऐसे लोग दुनिया में भी मुबतलाए फितना हो सकते हैं। और फितना कितना शदीद हो वो अल्लाह ताला की मर्जी और इख्तियार पर मुनहसर है। फितना जो उखरवी अजाब अलीम किस चीज़ पे लाहिक होगा, इन किसी मासीयत का तायुन नहीं है, सिर्फ रसूल की मुखालफत पर। वो मुखालफत किसी भी अमर में हो, उस मुखालफत का बायस कुछ भी हो, अगर ये मुखालफत तुमसे साबित हो गई तो दुनिया में फितना और आखिरत में दर्दनाक अजाब, इसमें तुम झोंक दिए जाओगे। यकीनन रसूल की नाफरमानी एक बड़ा हैबतनाक जुर्म है। तो ये सूर फूंकने के ताल्लुक से फरिश्ते की इताअत का आलम, तो ये नफ़ सूर इमाम बुखारी इस बाब को किताब रिखात में लाए, क्योंकि सूर का फूंका जाना ये क़ियामत के वक़ूअ का मज़हर होगा। और ज़ाहिर है कि क़ियामत के अहवाल और क़ियामत के अहवाल हमेशा हमारे मद्देनज़र रहना चाहिए, क्योंकि ये सारे उमूर जो हैं ये दिलों की नरमी का बायस बनेंगे। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने इस बाब के शुरू में कुछ कुरानी अल्फाज जिनका सूर से ही ताल्लुक है उनके मायनी बयान फरमाए सलफ़ के अकवाल की रोशनी में। क़ाल मुजाहिद, इमाम मुजाहिद उलमाए ताबईन में से और बहुत बड़े क़ारी कुरान और मुफस्सिर कुरान थे, अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा के अरशद तलामिज़ा में से, वो कहते हैं कि असूर कहेअतिल बूक, सूर जो कुरान में लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ नुफ़िख़ा फ़िस्सूर, ये सूर क्या है, ये एक आला है बूक जैसा, बूक जिसे अपनी ज़ुबान में बिगल कहते हैं, बिगल बिगल बजाना, इसको सींग भी कहा जा सकता है, जिसमें अगर आवाज़ पैदा की जाए फूंका जाए तो बड़ी एक ज़ोरदार आवाज़ सादिर होती है। और ये सूर तो
جو اللہ تعالیٰ نے بنایا قیام قیامت کے لیے، بڑا کرخت آواز والا ہوگا کہ جب پھونکا جائے گا پوری دنیا سنے گی. تو سور جو ہے یہ ایک آلہ بگل کی شکل کا، بوق یہ یہودی استعمال کیا کرتے تھے اپنی عبادت گاہوں میں تاکہ لوگوں کو وقت عبادت سے آگاہ کیا جائے. تو بوق یا یہ بگل یا باجا یہ آلات موسیقی میں سے بھی ہے. تو سور کو بوق سے تشبیہ دی گئی، حالانکہ یہ آلات لہو میں سے ایک ایسی چیز جو معصیت ہے اس سے کیوں تشبیہ دی گئی؟ یہ تشبیہ صرف اس لیے تاکہ جو سور قیامت کے دن پھونکا جائے گا اس کی ایک شکل آپ کے ذہنوں کے قریب کی جائے. اس میں بوق کی مدح مقصود نہیں ہے، یا بوق جو بگل ہے اس کی تعریف مقصود نہیں ہے، بلکہ صرف ایک طرح سے سور کی ایک حیت آپ کے ذہنوں میں اجاگر کرنے کے لیے یہ تشبیہ ذکر کی گئی. جیسے نزول وحی کو جب جبریل آتے اور وحی نبی علیہ السلام پر پڑھتے، یا بعض وحی کی صورتوں کو سلسلہ الجر سے تشبیہ دی گئی، یعنی گھنٹی کی آواز سے، حالانکہ گھنٹی بھی جیسا کہ احادیث ہیں اسے شیطان کا آلہ قرار دیا گیا. تو یہ تشبیہ صرف ایک صورت کو یا ایک آواز کو آپ کے ذہنوں کے قریب کرنے کے لیے استعمال ہوئی، نہ کہ اس تشبیہ میں گھنٹی کی تعریف یا مزہ مقصود ہے. تو اسی طرح اس تشبیہ میں جو مجاہد کا قول ہے، بوق کی مدح مقصود نہیں ہے، بلکہ سور کی جو ایک حیت اور اس کی آواز کی شدت آپ کے سامنے ظاہر کرنا مقصود ہے. زجرہ یہ بھی قرآن کا لفظ ہے، فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ سورة النازعات میں. تو زجرہ کا معنی چیخ، صیحہ، زجرہ بمعنی صیحہ، کہ چیخ پکاری جائے گی. فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ ایک چیخ ہوگی جو گونجے گی اور پوری دنیا سنے گی. فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ اور اس چیخ کو سنتے ہی ساری دنیا جو مردہ ہوں گے، بے ہوش ہوں گے، اپنی قبروں سے اٹھ کر، اپنی جگہوں سے کھڑے ہو کر ایک چٹیل میدان میں جمع ہو چکے ہوں گے، جو کہ موقف یا میدان محشر. اس طرح قرآن کا ایک لفظ الراجفہ، ترجف الراجفہ، امام بخاری فرماتے ہیں اس کا معنی نفخۃ الاولی، جو پہلا نفخہ ہے سور میں پہلی بار پھونکنا. اور الرادفہ تتبعہ الرادفہ النفخۃ الثانیہ، یہ سور میں دوسری بار پھونکنا. تو یہ نفخہ جو ہے، یہ پھونک سور میں دو بار ہوگی، ایک بار جو زمین میں زندہ لوگ ہیں وہ سارے کے سارے بے ہوش ہو کر گر جائیں گے، اور دوسری بار یہ سارے بے ہوش شدہ لوگ اور جو ان سے قبل لوگ مر کے قبروں میں دفن ہو چکے ہوں گے وہ اپنی قبروں سے زندہ ہو کر کھڑے ہو جائیں گے. قرآن پاک نے بھی یہ دو بار کا سور پھونکنا ذکر کیا ہے، وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ، کہ سور میں پھونکا جائے گا
तो बेहोश हो जाएंगे वो सब जो आसमानों में हैं मखलूकात, और वो सब जो ज़मीनों में हैं मखलूकात, सब बेहोश हो जाएंगे। इल्ला मन शाअ अल्लाह, सिवाय उनके जिनको अल्लाह ताला बेहोश ना होने दे, जिनको अल्लाह बेहोशी से बचा ले, वो कौन लोग होंगे? मुफस्सरीन के मुख्तलिफ अक़वाल हैं, उलमा का इख्तलाफ है इसमें। बाज़ लोगों ने इससे मुराद जिब्रील अमीन और इसराफील अलैहिम सलाम का ज़िक्र किया, जन्नत की हूरों का ज़िक्र किया, और जन्नत में जो खिदमत के लिए बच्चे होंगे उनका ज़िक्र। और बाज़ उलमा के कौल के मुताबिक मूसा अलैहिस्सलाम भी इसमें शामिल हैं, जैसा कि हदीस आगे आ रही है। तो इल्ला मन शाअ अल्लाह, मगर वो लोग बेहोश नहीं होंगे जिनको अल्लाह ताला बेहोशी से बचा ले। थुम्मा नुफिका फीही उखरा, फिर उस सूर में दोबारा फूंका जाएगा। फ़ैज़ा हुम क़ियामुन यंदुरून, तो फिर तमाम लोग खड़े होकर इधर उधर देखने लगेंगे, बड़ा हैरान और परेशान होकर देखने लगेंगे। तो ये दो बार का सूर फूंका जाना, कुछ उलमा तीन दफ़ा सूर फूंके जाने के कायल हैं। वो कहते हैं एक नफ़खतुल फ़ज़ा है, जब वो फूंका जाएगा लोगों पर एक घबराहट तारी हो जाएगी। वो कहते हैं इसका जिक्र कुरान में है, वो यौम युनफ़ख़ु फ़िस्सूर फ़फ़ज़ा मन फ़िस्समावाति वमन फ़िल-अर्ध, कि उस दिन सूर फूंका जाएगा तो घबरा जाएंगे जो आसमानों में और जो ज़मीनों में, सब घबरा जाएंगे। वो कहते हैं ये नफ़खतुल फ़ज़ा है। दूसरा नफ़खतुस सअख, बेहोशी का नफ़खा, बेहोशी का नफ़खा जब ये फूंका जाएगा तमाम लोग जो जिंदा होंगे बेहोश होकर गिर जाएंगे। और 40 का वक्फा होगा, वो 40 दिन हों, 40 महीने हों, 40 साल हों, उसका तयन नहीं है, वल्लाहु आलम। इस वक्फे के दौरान अल्लाह ताला आसमान से बारिश बरसाएगा, और उस बारिश के नतीजे में जो मुर्दा कब्रों में दफन होंगे, जिनके जिस्म ख़त्म हो चुके होंगे, हड्डियां मट्टी बन चुकी होंगी, वो आहिस्ता आहिस्ता उगना शुरू हो जाएंगे, तैयार होना शुरू हो जाएंगे, हत्ता कि उनके जिस्म कामिल बन जाएंगे। और फिर दूसरा नफ़खा फूंका जाएगा और रूहें उन बदनों में लौटा दी जाएंगी, और ये सारे लोग अपनी कब्रों से ज़िंदा होकर खड़े हो जाएंगे, उठेंगे। तो ये दो बार का सूर फूंका जाना, जो नफ़खतुल फ़ज़ा है, जो बाज़ उलमा ने ज़िक्र किया, इन घबराहट का नफ़खा, ये पहले नफ़खे से मुताल्लिक़ है। जो पहली बार फूंका जाएगा तो सूर की आवाज़ आहिस्ता आहिस्ता बुलंद होगी, तो शुरू में घबराहट होगी, और फिर जूं जूं आवाज़ बढ़ती जाएगी, बुलंद होती जाएगी, तूं तूं लोगों पर बेहोशी तारी होती जाएगी। तो इस तरह ये एक ही नफ़खा है, इन्हें घबराहट और बेहोशी, ये दोनों अमल एक ही नफ़खा के नतीजे में होंगे। और फिर दूसरा नफ़खा जो है, दूसरी बार फूंका जाना, उससे बेहोशुदा लोग होश में आ जाएंगे, और मुर्दा कब्रों वाले उनमें रूहें लौटाई जाएंगी, और वो ज़िंदा होकर खड़े हो जाएंगे। वह तमाम दुनिया खड़ी हो जाएगी, बेहोशुदा लोग भी और मुर्दा भी। तो ये दो बार का सूर फूका जाना। इमाम बुखारी जो हदीस लाए हैं, इसके रावी अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं, ये कहते हैं कि इस्तब रजुलाने, दो लोगों में
गालियों का तबादला हुआ, आपस में एक डांट डपट का, एक दूसरे को बुरा भला कहने का। रजुल मिनल मुस्लिमीन, एक शख्स मुसलमान था, वो रजुल मिनल यहूद और दूसरा यहूदी था। फ़क़ाद अल मुस्लिम, मुसलमान ने कहा, कसम खाई, वल्लज़ी इस्तफ़ा मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलल आलमीन, उस ज़ात की कसम जिसने चुन लिया मोहम्मद मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम को तमाम जहानों पर, फ़कीयत दी, फजीलत दी। फ़क़ाद अल यहूदी, यहूदी ने कहा, वल्लज़ी इस्तफ़ा मूसा अलल आलमीन, कि उस ज़ात की कसम जिसने मूसा अलैहिस्सलाम को तमाम जहानों पर चुन लिया और फ़कीयत दी। फ़ग़ज़ब अल मुस्लिम इंदा ज़ालिक, मुसलमान गज़बनाक हो गया कि मेरे नबी के मुकाबले में मूसा अलैहिस्सलाम की फजीलत का, उनको चुने जाने का, तमाम जहानों पर फ़कीयत का जिक्र क्यों किया। फलातम वजल यहूदी, तो मुसलमान ने एक थप्पड़ मार दिया यहूदी के चेहरे पर। फ़ज़ाहब अल यहूदी इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो यहूदी नबी अलैहि सलाम की खिदमत में पहुंच गया और चला गया। फ़अख़बरहु बिमा काना मिन अम्रिही व अम्र मुस्लिम, और नबी अलैहि सलाम को खबर दी जो भी मामला हुआ उसके और मुसलमान के दरमियान। फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया, ला तुख़य्यिरूनी अला मूसा, मुझे तुम मूसा पर फजीलत मत दो। फ़इन्नन नास यसअकून यौमल क़ियामा, इसलिए कि सारे लोग क़ियामत के दिन बेहोश हो जाएंगे। फ़अकूनु फ़ी अव्वल मन युफ़ीक, तो मैं उन लोगों में शामिल होऊंगा जो सबसे पहले होश में आएंगे। यह एक हदीस के मुताबिक सबसे पहले मैं होश में आऊंगा। फ़अकूनु अव्वल मन युफ़ीक, कि सबसे पहले मैं होश में आऊंगा। फ़इज़ा मूसा बात शुब जानिब अर्श, तो अचानक मैं देखूंगा मूसा अलैहिस्सलाम को वो अर्श के एक किनारे को पकड़े हुए, अर्श के एक किनारे को पकड़े खड़े हैं। फला अदरी, मैं नहीं जानता, अकान मूसा फी मन साइका फाक कबलु या कबली अकान मिम मस्तसनल्लाह, कि मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हुए और मुझसे पहले होश में आ गए, या मूसा अलैहिस्सलाम उन बंदों में हैं इस्तसनल्लाह जिनको अल्लाह ने मुस्तसना करार दिया। मुस्तसना करार देने से मुराद जो उस आयत करीमा में जिक्र है कि फसाइक मन फिस समावात व मन फिल अर्द इल्ला मन शा अल्लाह, कि आसमानों और ज़मीनों के सारी मखलूक बेहोश हो जाएगी सिवाय उनके जिनको अल्लाह चाहे, जिनको अल्लाह बेहोश होने से बचा ले। तो ये इस्तिस्ना है। तो नबी अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि मैं नहीं जानता कि मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हुए और मुझसे कबर होश में आ गए, या मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हुए ही नहीं और अल्लाह ताला ने इन्हें उन बंदों में शामिल किया जिनका इस्तिस्ना कुरान में अल्लाह पाक ने फरमाया। यानी दो अमर है, या तो बेहोश ही नहीं हुए, या बेहोश हुए तो मुझसे कबर होश में आ गए, और ये दोनों चीज़ें मूसा अलैहिस्सलाम की फजीलत है। यानी बेहोश ना होना भी फजीलत है, और अगर बेहोश हुए तो पहले होश में आ जाना भी फजीलत है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम मुझे मूसा अलैहिस्सलाम पर फजीलत मत दो। अब इस हदीस में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह जिस चीज़ को साबित करना चाह रहे हैं वो इन तर्जमतुल बाब के मुताबिक नफ़ सूर, जब सूर फूंका जाएगा पहला नफ़ा, तो लोग बेहोश होकर गिर जाएंगे। तो इसमें लोगों के बेहोश होने का जिक्र है,
और ये इमाम बुखारी का मकसूद है कि नफख सूर के बाद जो कैफियत होगी सारी दुनिया बेहोश होगी। ये सूर की आवाज़ की शिद्दत, कलेजे फाड़ देने वाली आवाज़ कि लोग उसकी ताब ना लाकर बेहोश होकर गिर जाएंगे, ये बाब से मुताबकत है। बाकी रहा मामला नबी अलैहिस्सलाम का ये फरमाना कि मुझे मूसा अलैहिस्सलाम पर फजीलत मत दो, ये आपकी तवाज़ो है। ये बात मालूम हमारा अकीदा है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मूसा अलैहिस्सलाम से भी और सारे अंबिया से अफजल है। अंबिया किराम तमाम इंसानों में सबसे अफजल हैं और सारे अंबिया और मुरसलीन में वो पांच नबी सबसे अफजल हैं जिन्हें उदुल आजम कहा जाता है। इब्राहिम, नूह अलैहिस्सलाम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम और मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये पांच अंबिया सबसे अफजल और इन पांचों को उदुल आजम कहा जाता है। और इन पांचों अंबिया में सबसे अफजल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हमारा अकीदा है। तो ये बात आपने क्यों की कि मुझे मूसा अलैहिस्सलाम पर फजीलत मत दो? इससे एक तो तवाज़ो मकसूद था, इनकिसारी मकसूद थी, दूसरा उस यहूदी की दिलजोई की आप, और दिलजोई के दो मकसद थे, एक जो उसने थप्पड़ खाया था मुसलमान का और उसको तकलीफ पहुंची, अजियत पहुंची, तो ये बात सुनकर उसकी वो थप्पड़ की तकलीफ और वो अजियत जायल हो जाए, और दूसरा यहूदी के सामने आपने ये बात कहकर एक उम्मीद रोशन करना चाहिए कि हो सकता है ये बात यहूदी की तालीफ गलबी का जरिया बन जाए और वो इस्लाम कबूल कर ले। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के इस्लाम में दाखिल होने के हरीस थे, तो ये बात आपने बरसबील तवाज़ो फरमाई। तो ये मूसा अलैहिस्सलाम की फजीलत तो है एक जुज़्वी फजीलत, जब सूर फूंका जाएगा तो या तो वह बेहोश नहीं होंगे और या फिर बेहोश तो होंगे मगर उनकी बेहोशी का दौरानिया कम होगा। जब अल्लाह के पैगंबर होश में आएंगे तो उनसे कबल मूसा अलैहिस्सलाम होश में आ चुके होंगे। ये दोनों चीज़ें उनके लिए फजीलत का बायस हैं। बेहोश क्यों नहीं होंगे? एक हदीस में जूज़िया बिसरकत तूर के अल्फाज हैं कि अल्लाह ताला उनको बेहोश नहीं होने देगा, बल्कि कोहे तूर पर जो उनको बेहोश किया था तो उनका जो क़यामत की बेहोशी है उसका बदला वहीं चुका दिया। इन कोहे तूर की बेहोशी जो अल्लाह ने उन पर तारी की उसके सिला के तौर पर उन्हें नफ़ सूर के मौके पर बेहोश नहीं होने देगा। तो कोहे तूर पर उनकी बेहोशी जो है जाहिर है कि वो भी अल्लाह ताला के दीन की राह में एक फहम हासिल करने के लिए अल्लाह ताला की मोहब्बत कूट कूट के भरी हुई थी कि अरे नहीं अंदर इलेक कि या अल्लाह मैं तुझे देखना चाहता हूं। जो अल्लाह रब्बुल इज्जत की मोहब्बत का मजहर, प्यार का इजहार इस कदर उनके दिल में मोहब्बत कूट कूट के भरी हुई थी कि अल्लाह ताला के दीदार की ख्वाहिश कर दी, और जाहिर है कि ये दीदार बड़ा पुरलुत्फ और अदीम शान होगा। हम समझते हैं जो कयामत की सबसे बड़ी नेमत होगी वो अल्लाह का दीदार होगा। हूर कसूर के मुकाबले में, जन्नत की नहरों के मुकाबले में, बल्कि पूरी जन्नत के मुकाबले में सबसे बड़ी नेमत अल्लाह ताला के दीदार की होगी कि अहले जन्नत जो हैं यन सऊना नईम अल जन्नत मा दामू यंदरून इले,
جب تک ان کو اللہ کا دیدار حاصل رہے گا، قائم رہے گا، اس وقت تک جنت کی بھی تمام نعمتیں بھول جائیں گے. لا يلتفتون الى شيء من نعيم الجنه، جب تک اللہ کا دیدار قائم رہے گا وہ جنت کی کسی نعمت کو جھانک کر بھی نہیں دیکھیں گے، نہ حوروں کو، نہ اپنے محلات کو، نہ ہی جنت کے نہر اور میوہ جات کو. اتنی عظیم شان نعمت جس کی تمنا ہر ایک دل میں ہے کہ وہ اللہ جس کی خاطر عبادت کی گئی، جو زاہد اور متقی بندے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے رہے، جس کی راہ میں جہاد کر کے گلے کٹواتے رہے، جس کے لیے نمازیں، سجدے، قیام اور رکوع، صدقات اور زکوٰۃ، صلہ رحمی اور تمام امور خیر. قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، تمام بدنی عبادتیں بھی اس کے لیے، مالی عبادتیں بھی اس کے لیے، جینا بھی اس کے لیے، مرنا بھی اس کے لیے. اس اللہ کا دیدار کیوں نہ ہر دل کی تڑپ ہوگی. تو یہ موسیٰ علیہ السلام کی شدت محبت کا مظہر کہ ارینی انظر الیک، یا اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا لن ترانی، موسیٰ مجھے نہیں دیکھ سکتے، دنیا میں کوئی نگاہ مجھے دیکھ ہی نہیں سکتی، دنیا کی کوئی نگاہ میرے نور کی شدت کو برداشت ہی نہیں کر سکتی. حجاب النور، اس کا حجاب نور ہے. لو کشفہ لاحرق سبحات وجهه الى من تھا الیہ بصر، اگر اللہ تعالیٰ اس حجاب کو ہٹا دے تو جو اس کے چہرے کا نور اور جمال اور حسن ہے، ہر اس چیز کو جلا کے بھسم کر دے جس جس چیز پر اللہ کی نظر پڑتی. اور اس کی نظر کہاں نہیں پڑتی، کون سی چیز اس کی نظر سے اوجھل، معنی پوری دنیا خاکستر ہو جائے، ایسا اس کا نور اور جلال ہے اور ایسا اس کے چہرے کا حسن و جمال ہے. تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن بصیرت دے گا، بصارت دے گا کہ اس قابل بندہ ہو سکے کہ اللہ کا دیدار کر سکے. تو موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کہا اس پہاڑ کو دیکھو، اگر یہ مستقر رہا تو تم مجھے دیکھ پاؤ گے. فلما تجلى ربه للجبل، اللہ تعالیٰ نے ایک تجلی پہاڑ پہ ڈالی، نور کی ایک تجلی، تو کیا ہوا، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا. موسیٰ علیہ السلام نے اس کا ریزہ ریزہ ہو کر بکھرتے اس کو دیکھا. جعلہ دکم وخر موسیٰ صاعقہ، اور موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر گر گئے. وہ بے ہوشی کتنا عرصہ قائم رہی، تو چونکہ یہ سارا معاملہ اس کی بنیاد اللہ کی محبت تھی، اللہ کا پیار تھا جس کی اللہ نے قدر کی، جب قیامت قائم ہوگی تو اللہ رب العزت یا تو موسیٰ علیہ السلام کے بے ہوش نہیں ہونے دے گا کہ یہ میرا وہ بندہ ہے جس نے دنیا میں میری محبت کی اساس پر بے ہوشی برداشت کی، اور یا پھر اگر بے ہوش ہوں گے تو اس کا دورانیہ بہت کم ہوگا کہ نبی علیہ السلام سب سے پہلے ہوش میں آئیں گے، مگر دیکھیں گے کہ موسیٰ علیہ السلام ان سے بھی قبل ہوش میں ہیں اور عرش کے ایک پائے کو تھامے کھڑے ہوئے. یہ فضیلت ہے موسیٰ علیہ السلام کی، مگر یہ جزوی فضیلت ہے جو کلی فضیلت کا مظہر نہیں ہے. کلی فضیلت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے، جیسے ابراہیم علیہ السلام کا امتیاز نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، اول من یقصى یوم القیامت ابراہیم، قیامت کی سب سے پہلے جنت کا لباس فاخر ابراہیم علیہ السلام کو پہنایا جائے گا، پوری دنیا برہنہ اٹھے گی. ابراہیم علیہ السلام کا یہ امتیاز ہے کہ انہیں سب سے پہلے جنت کا لباس پہنایا جائے گا اور زیب تن کرایا جائے گا. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ کہ اللہ کی راہ میں
सबसे पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बरहना किया गया और बेलिबास किया गया। अल्लाह उसका सिला देकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सबसे पहले जन्नत का लिबास पहनाएगा, तो यकीनन ये एक फजीलत है। मगर ये फजीलत कुल्ली फजीलत का मजर नहीं, कुल्ली फजीलत अना सईद वला दी आदम वला फखरा। अल्लाह के प्यारे पैगंबर फरमा रहे हैं कि पूरी औलाद आदम का मैं सरदार हूँ और इसमें कोई फख्र की बात नहीं। जब अल्लाह के प्यारे पैगंबर को इसरा और मेराज हुआ मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक और मस्जिद अक्सा से ऊपर आसमानों तक, तो बैतुल मक़दस में जब सारे अंबिया जमा थे तो शर्फ़ इमामत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्रील अमीन ने आगे कर दिया कि आप जमात कराएं और आप सारे अंबिया की इमामत कराएं, जो इस बात की दलील है कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे अंबिया की मौजूदगी में इमामत के मुस्तहिक हैं, सबसे अफजल। जो कुरान पाक में ला नुफर्रिकु बैना अहदिन मिन्हुम, ला नुफर्रिकु बैना अहदिन, कि हम अंबिया के माबैन कोई फर्क नहीं करते, तो इसका माना असल नबूवत है। असल नबूवत में अंबिया में कोई फर्क नहीं है, रसूल होने में नबी होने में सब बराबर हैं, लेकिन इसके बाद जो उनके दराजात और मरातब हैं वो शरीयत ने बयान किए हैं, तो जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे अफजल हैं, जिस पर बेशुमार अदिल्ला मौजूद हैं। और ये मकाम इस मसले के जिक्र का नहीं है, तो बहर कैफ यहाँ इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने इस हदीस को पेश करके जिस चीज़ को साबित किया वो है नफ़खे सूर के नतीजे में लोगों का बेहोश होकर गिर जाना। तो ये दूसरा सूर है, पहला सूर जिसमें बेहोश होंगे और दूसरा सूर जिसमें सारे बेहोशशुदा लोग और मुर्दा लोग अपनी जो है वो कब्रों से उठ खड़े होंगे और मैदान महशर में सारे के सारे जमा होंगे हिसाब किताब के लिए। قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يصعق الناس حين يصعقون فأكون أول من قام فإذا موسى آخذ بالعرش فما أدري أكان في من صعق رواه أبو سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم। ये दूसरी हदीस भी पहली हदीस के मायने में है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत से फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया यसअकुन्नास हीन यसअकून, कि लोग बेहोश होंगे जब बेहोश होंगे, इन नफ़खे सूर के मौके पर जो पहला सूर फूंका जाएगा लोग बेहोश होकर गिर जाएंगे। फअकून अव्वला मन काम, तो मैं वो शख्स होंगे जो सबसे पहले खड़ा होगा बेहोशी से, जो उठेगा, जिसको अल्लाह ताला सबसे कबल उठने की तौफीक देगा। तो फ़ैज़ा मूसा आख़िज़ बिल अर्श, तो अचानक मैं देखूंगा कि मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के अर्श को थामे खड़े हैं। फ़मा अदरी अकान फ़ी मन सैख़ा, तो मैं नहीं जानता कि मूसा अलैहिस्सलाम पर बेहोशी तारी हुई या नहीं हुई। तो दूसरी हदीस जो हमने पेश की कि अमजूज या बेसाखत योम तूर, कि अल्लाह ताला ने तूर के मौके पर जो बेहोश किया था तो उनकी बेहोशी का मामला जो है वो क़ियामत की बेहोशी जो है उसी बेहोशी में चुका दी और उनको क़ियामत की बेहोशी से बचा लेगा, क्योंकि तूर में उनकी बेहोशी अल्लाह ताला के दीन, अल्लाह ताला की मोहब्बत और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के प्यार की खातिर था, जिसको अल्लाह ताला ने कबूल किया और कबूल करके मूसा अलैहिस्सलाम की उस बेहोशी के बदले उन्हें क़ियामत की बेहोशी से बचा लिया।
يقول رحمه الله تعالى: باب يقبض الله الأرض يوم القيامة. رواه نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: حدثنا محمد بن مقاتل قال: أخبرنا عبد الله قال: أخبرنا يونس عن أبي سلمة قال: حدثني سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقبض الله الأرض ويطوي السماء بيمينه ثم يقول: أنا الملك، أين ملوك الأرض؟ جی، یہ باب نمبر 44 کتاب الرقاق سے، اس کا تعلق بھی قیامت کے وقوع کے حوالے سے کچھ عظیم خبریں آپ تک پہنچانا ہے. یہ باب یقبض اللہ الارض یوم القیامہ، اللہ تعالیٰ قبض کر لے گا زمین کو قیامت کے دن. یہ قبض، یقبض، ان قبض کرنے کا معنی کسی چیز کو مٹھی میں لے کر بند کر لینا، کسی چیز کو مٹھی میں لینا، یہ قبضہ، مٹھی میں کسی چیز کو لے لینا. تو یقبض اللہ الارض، اللہ تعالیٰ زمین کو مٹھی میں لے لے گا، اپنے ہاتھ میں پکڑ لے گا، یوم القیامہ، قیامت کے دن. یہ امام بخاری کا باب ہے، اور اس کے اس بات کے لیے کئی حدیثیں ہیں. ایک حدیث کا امام بخاری نے اشارہ دیا ہے: رواہ نافع عن ابن عمر عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ یہ زمین مٹھی میں لینے والا معاملہ، اس کو مرفوعاً امام نافع نے ابن عمر سے، اور انہوں نے نبی علیہ السلام سے روایت کیا ہے. امام بخاری نے اس حدیث کو ذکر نہیں کیا، اشارہ دیا ہے، مگر یہ حدیث اپنی اس سند کے ساتھ امام بخاری کتاب التوحید میں لائے ہیں، یہاں اشارہ دے دیا اور پورا متن اور سند کتاب التوحید میں ذکر کر دی. اور آگے اسی موضوع کی حدیث جو سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت سے ہے، عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے: یقبض اللہ الارض ویطوی السماء بیمینہ ثم یقول ان الملک این ملوک الارض، کہ اللہ تعالی زمین کو قبض کر لے گا، یعنی مٹھی میں لے لے گا. ویطوی السماء بیمینہ، اور اللہ لپیٹ لے گا آسمانوں کو اپنے دائیں ہاتھ میں. ثم یقول، پھر فرمائے گا: ان الملک، میں بادشاہ ہوں. این ملوک الارض، کہاں ہیں زمین کے بادشاہ؟ امام بخاری کا جو باب ہے، یعنی زمین کو مٹھی میں لینا، یہ زمین کو قبض کرنا، زمین کو ہاتھ میں لے لینا، پکڑ دینا، یہ بات قرآن نے بھی بیان کی ہے: وما قدر اللہ حق قدره والارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيمينه. ان لوگوں نے اللہ کی قدر نہیں پہچانی، یہ ساری زمین قیامت کے دن اللہ کی مٹھی میں ہوگی، اور یہ سارے آسمان اللہ تعالیٰ کے دائیں ہاتھ میں لپٹے ہوں گے. تو جو بات قرآن نے کی، وہی بات حدیث نے کی. اگر آپ تعمق سے کام لیں تو ہر مقام پر آپ پر یہ بات واضح ہوگی کہ قرآن اور حدیث دونوں کا ایک ہی مدلول ہے. کہیں بھی حدیث قرآن کے خلاف بات نہیں کرتی، کیونکہ یہ دونوں اللہ کی وحی ہیں. لو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا، اگر یہ وحی غیر اللہ کی طرف سے ہوتی، بڑا اس میں اختلاف ہوتا، تناقض ہوتا، تضاد ہوتا، مگر چونکہ یہ سارا معاملہ اللہ کی طرف سے ہے، قرآن کلام الرحمن ہے اور حدیث بھی اللہ کا علم ہے، اس لیے دونوں میں کسی تناقض کا پایا جانا ناممکن اور محال ہے. اور اگر کسی انسان کو کوئی تناقض معلوم ہوتا ہو بظاہر، تو اس کی عقل کا قصور ہوگا. کتاب و سنت میں کوئی اختلاف نہیں اور کوئی تناقض نہیں. اب جو بات قرآن نے کی، وہی حدیث نے کی. چنانچہ اللہ تعالیٰ زمین کو قبض کر لے گا،
आसमानों को लपेट लेगा अपने दाएं हाथ में और फिर फरमाएगा अनल मलिक हूँ अना मलूकुल अर्द, मैं हूँ बादशाह और कहाँ हैं ज़मीन के बादशाह जो ज़मीन में अपनी बादशाहत पर अकड़ा करते थे और किबर का शिकार थे और इंतहाई एक धौंस और इंतहाई जो है एक उलुव और बुलंदी की मोहब्बत में हर वक्त सरशार रहते थे और अल्लाह के बंदों पर जुल्म करते थे, वो कहाँ हैं सारे, वो सारे बेचारे कहाँ होंगे। ये तो नहीं कि क़यामत के दिन जो दुनिया के बादशाह होंगे वो अलग स्टेज पर बैठे होंगे या खड़े होंगे, वो भी वहीं कहीं खड़े होंगे सारी मखलूक़ात के बीच में। कोई उनको इम्तियाज़ नहीं मिलेगा बल्कि आम बंदों के बीच में वो भी खड़े होंगे। तो उस दिन सारी बादशाहत और हाकिमियत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की होगी। चुनांचे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुनिया देखेगी कि ज़मीन को अल्लाह ने मुट्ठी में ले लिया और आसमान इतनी वुसअत और इतने बड़ा होने के बावजूद अल्लाह ताला के दाएं हाथ में लिपटे हुए हैं। और अल्लाह फरमाएगा अनल मलिक हूँ अना मलूकुल अर्द, मैं हूँ बादशाह और कहाँ हैं ज़मीन के बादशाह, वो सारे के सारे कहाँ हैं। तो ये क़ियामत की कुछ खबरें हमारे सामने आ गई और ये हदीस अल्लाह ताला की बहुत सी सिफात पर मुश्तमिल। एक कब्ज़ का माना किसी चीज़ को हाथ में लेना, तो इससे अल्लाह ताला का हाथ भी साबित हुआ सिफत यद, और हाथ का पकड़ना भी साबित हुआ कब्ज़। ये कब्ज़ जो है अल्लाह ताला की सिफात फ़ेलिया में से, हमारा इस पर ईमान है। हाँ, जो कब्ज़ की कैफियत है यानी एक चीज़ को मुट्ठी में लेने की कैफियत है, वो हम नहीं जानते कि मुट्ठी में लेना इंसानों जैसा है, नहीं तशबीह नहीं है, ले सके मिसले शे उस जैसी कोई चीज़ नहीं, ये वैसे ही जैसा अल्लाह के शयान शान है। तो इस जुमले से यकबिज के लफ्ज़ से दो चीज़ें साबित हुई, एक अल्लाह ताला का हाथ, दूसरा हाथ का कब्ज़ करना। तो हाथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिफत है, हमारा इस पर ईमान है। वो हाथ कैसा है ये हम नहीं जानते, क्या हमारे जैसा है, नहीं, क्योंकि ले सके मिसले ही शे उस जैसी कोई चीज़ नहीं। वो ज़ात तशबीह से पाक है, वो ज़ात उसकी सिफात उसकी अफ़ाल सारे के सारे मखलूक़ात की तशबीह से पाक है। फिर सिफत तय साबित हो रही है, लपेटना, आसमानों को लपेटना, और तय भी अल्लाह ताला की सिफात फ़ेलिया में से। सिफात फ़ेलिया वो होती हैं जो अल्लाह ताला के अफ़ाल उसके काम जो अल्लाह ताला की ज़ात के साथ कायम नहीं होती हमेशा, बल्कि अल्लाह ताला जब चाहे वो काम कर ले जब चाहे ना करे। तो ये सिफत तय जो है अल्लाह ताला क़ियामत के दिन आसमानों को अपने हाथ में लपेट लेगा और यमीन दायां हाथ में, तो ये भी साबित होगा अल्लाह ताला का दायां हाथ भी साबित हुआ। एक हदीस में किल दाय दे है यमीन, अल्लाह ताला के दोनों हाथ दाएं हैं। तो या तो हकीकतन दाएं हैं जिसकी कैफियत हम नहीं जानते, और या फिर बाज़ुर रहमान ने इस टुकड़े का माना लिया है इंसान के दो हाथ हैं और आम तौर पे दाएं हाथ की कुव्वत ज़्यादा होती है बाएं हाथ की बनिस्बत। अल्लाह ताला के दो हाथ हैं तो इंसान ये ना समझे कि उनकी कुव्वत मुख्तलिफ होगी, एक हाथ ज़्यादा कवी होगा एक ज़रा उसके मुकाबले में कमज़ोर होगा, नहीं, अल्लाह ताला के दोनों हाथ यकसा कुव्वत वाले हैं। ये माना बाज़ उलमा ने किया, बहरहाल नुसूस की रोशनी में दोनों माने दुरुस्त हो सकते हैं। सुम्मा यकूल, फिर अल्लाह फरमाएगा, ये सिफत कलाम साबित हो रही, अल्लाह ताला का कलाम करना हक है, हमारा इस पर ईमान है। और सिफत कलाम भी अल्लाह ताला की फ़ेली सिफत है, जब चाहता है कलाम फरमाता है, जब नहीं चाहता नहीं फरमाता।
तो सुम्मा यकूलो, फिर अल्लाह कहेगा अनल मलिक, मैं हूं बादशाह। तो अल्लाह ताला का अल मलिक होना, बादशाह होना साबित हो रहा है। अयना मुलूकुल अर्ज, जमीन के बादशाह कहाँ हैं? तो इस हदीस में जो भी सिफात और अफ़ाल अल्लाह ताला के साबित हो रहे हैं, हमारा उन सब पर ईमान है। और हम जहमिया की तरह ना तो इनका इनकार करते हैं मोतज़िला की तरह, और ना अशायरा मातुरीदिया की तरह इन सिफात में तावीलें करते हैं। जो सलफ़ का अकीदा था, बिल्कुल साफ़ी अकीदा, उसका इजहार करते हैं कि अल्लाह ताला की ज़ात भी हक है, अल्लाह ताला के नाम भी हक हैं, अल्लाह ताला की सिफात भी हक हैं, अल्लाह ताला के अफ़ाल भी हक हैं, उन सब पर ईमान लाना वाजिब है। उस माना ज़ाहिर के साथ जो लुग़त अरब में बयान हुआ, किसी तावील के बग़ैर, किसी तातील के बग़ैर, और फिर किसी तशबीह या तहरीफ के बग़ैर। ये सलफ़ का अकीदा था, सहाबा किराम का, ताबईन का, मुहद्दिसीन का, आइम्मा मिल्लत का। हमारा भी इसी अकीदे के मुताबिक अकीदा है, अल्लाह पाक इसको कबूल फरमा ले। ये पहली हदीस यहाँ ख़त्म हुई। इसको लाने का मकसद इमाम बुखारी का बाब कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन ज़मीन को कब्ज़ करेगा। इस हवाले से कुछ बातें इंशाल्लाह अगली हदीस में भी आएंगी। अल्लाह ताला तौफीक दे और सही फहम अता फरमा दे, और जो सलफ़ का अकीदा है उस पर कायम रहने की तौफीक अता फरमा दे। وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وأهل طاعته أجمعين.